कि ऊपर वाले कहाँ सो रहा है। एक नया घनश्याम कि ऊपर वाले कहाँ सो रहा है। तेरी दुनिया में क्या हो रहा है, तेरी दुनिया में क्या हो रहा है। संसार की हालत को देखो, अब तो तेरे कदम घुट रहा है, तेरा चिंता चमन घुट रहा है। एक वक्त जीने से भी दम घुटता है। मातृभूमि का मन रो रहा है, तेरी दुनिया में क्या हो रहा है। हाँ, तेरी दुनिया में क्या हो रहा है। हे प्रभु, कामी कोई न कामने पुनीता, होने लगी आज गीता। कोई भी कार्य कामना पुनीत नहीं है। जिस कार्य को देखो, आपने देखा होगा अनेक कथावाचकों को, कथा तो कह रहे हैं लेकिन मुंह में तंबाकू भरे हैं। बताओ, ये भगवान का दरबार है और तुम भगवान के दरबार पर धूम्रपान करते हो। कहां से ये भागवत गीता पवित्र है, बताओ। कोई न कामने पुनीता, तारी होने लगी आज गीता। पावन गीता का रामायण सीता, ऐसे होता हमें अंत नहीं आगे। अरे हम लोग बेटियों की गर्भ में हत्या हो जाती है तो बताओ, कांटे और सावित्री और सीता जैसे आएंगे। और इन सबका कारण कौन? हम और आप। कांटे के निशान तुझको रहा है, कांटे के निशान तुझको रहा है। तेरी दुनिया में क्या हो रहा है, हाँ, तेरी दुनिया में क्या हो रहा है। पर आके तो देखो, ये लोग तुम्हें भी बेचेंगे। क्यों? ईमान बिक गया पैसे से, सम्मान बिक गया पैसे से।